हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री में जो इम्पोर्टेंट एग्जाम होता है वो टाइपिंग टेस्ट ही होता है। टाइपिंग टेस्ट को छोड़कर और कुछ भी एग्जाम हार्ड नहीं होता है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री में। तो टाइपिंग टेस्ट तक जितने भी कैंडिडेट आते हैं उनमें से 95% कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में ही कट जाते हैं। कैंडिडेट का स्पीड कम है इसी वजह से नहीं, डिपार्टमेंट का रूल रेगुलेशन की वजह से ज़्यादातर कैंडिडेट ही फेल हो जाते हैं। तो उनका रूल रेगुलेशन क्या है हम जानने वाले हैं आगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस चैनल पर आपको एसएसबी की कुछ भी अपडेट आए तो मैं आपके साथ शेयर करता हूं, और उसके साथ कोई भी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आए तो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। तो आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब करके रखिए और उसके साथ बेल आइकन को क्लिक करके रखिए। जब भी ऑफिशियल तरफ से कुछ भी अपडेट आए तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। देखिए, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री में जो टाइपिंग टेस्ट है वो लेते हैं सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी और सारा पारामिलिट्री फोर्स पर 100% सेम टाइपिंग टेस्ट ही लेते हैं। लेकिन डिपार्टमेंटली फिजिकली और रिटिन अलग अलग होता है, लेकिन टाइपिंग टेस्ट की रूल रेगुलेशन 100% सेम ही रहता है। देखिए फ्रेंड, मैं खुद ही सीआरपीएफ और आईटीबीपी पर ही टाइपिंग टेस्ट पर ही फेल हुआ था। उनका मेरा फेल होने का वजह वो 35 स्पीड नहीं है। बोल तो बोले थे 35 स्पीड, लेकिन मेरा स्पीड है 45 प्लस स्पीड है। तब भी मैं टाइपिंग टेस्ट पर ही कट गया था उनका रूल रेगुलेशन के वजह से। तो देखिए फ्रेंड्स, उनका रूल रेगुलेशन को एक मैं क्लियर से बताना रहा हूँ, तो इस वीडियो के एंड तक बना रहिए। और उसके साथ एक एग्जाम्पल अभी मैं देने वाला हूँ, उसको आपको देखिए और उसके साथ आपको मालूम चल जाएगा कि उनका रूल रेगुलेशन क्या होता है और ज़्यादातर कैंडिडेट क्यों फेल होते हैं। टाइपिंग टेस्ट के रूल में आपको बताने वाला हूँ। पहला रूल जो होता है वो आपको टाइपिंग टेस्ट पर जेब्रोनिक की कीबोर्ड वो यूज करते हैं। जो जेब्रोनिक के कीबोर्ड पर भी आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि ज़्यादातर वो जेब्रोनिक की कीबोर्ड पर ही टेस्ट लेते हैं। और सेकंड जो है वो की के हिसाब से काउंट करते हैं। की का मतलब है कि आपका लेटर वो काउंट नहीं करते हैं। की का मतलब है इसमें से जितना स्पेस होता है, जितना डॉट होता है, क्वेश्चन मार्क होता है, फुल स्टॉप होता है, सारे को वो काउंट करते हैं एक एक की के हिसाब से। इसमें से आपको टोटल वो आपको जो देते हैं, उसमें टोटल आपको 10,500 की आपको देते हैं वो टाइपिंग करने के लिए। एक पैराग्राफ पेज पर, एक पैराग्राफ पेज होता है, उसको देखकर आप टाइपिंग करेंगे। उस पैराग्राफ पेज पर आपको 10,500 की रहती है वो। इसमें से आप जो मैं एक एग्जांपल दिया हूँ, एन एलिफेंट इज गोइंग टू कोलकाता स्पेस डॉट, इसमें से आप काउंट करेंगे तो 33 की ही होने वाला है। तो इसी हिसाब से वो काउंट करते हैं। और उसमें जो गलती है वो 5% गलती है। देखिए, आपको 10 मिनट मिलेगी, 10 मिनट पर आपको 350 की वर्ड को आपको टाइपिंग करना है। जो 5 की को एक वर्ड के हिसाब से वो काउंट करते हैं। और देखिए, जो 5 के की को इसमें से आप काउंट करेंगे, ये पहला 5 के हो गया, ये सेकंड पे हो गया, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, ये 5 हो गया, इस तरह 6 हो गया और 7 हो गया। इस तरह वो काउंट करते हैं। लेकिन आपके साथ एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। जैसे कि वो आपको 5% रिलैक्सेशन देते हैं। 5% का मतलब है कि 350 वार्ड कंप्लीट करने तक आपका 17 गलती हो गया तो छोड़ेंगे। 17 गलती से ज़्यादा हुआ तो मान लीजिए एक 17 से ज़्यादा हो गया तो आपको 10 जो सटीक होता है उसको वो काट देने वाले हैं। तो यानी 1/10 वो माइनस मार्किंग होता है। तो इसी के हिसाब से देखिए, आपका एलिफेंट पर जो काउंट करते हैं वो आन एलिफेंट इज गोइंग टू कोलकाता। आन एलिफेंट ईज पर तक आने पर आपको तीनों वर्ड ही होता है, हो जाता है उनके हिसाब से। और आपका जो एलिफेंट में कोई गलती हो गया तो आप सोचेंगे कि मेरा एलिफेंट ही गलती हो गया तो मेरा एक ही कटा है, लेकिन नहीं। इसे जो काउंट करते हैं जो इसके हिसाब से आपका माइनस मार्किंग भी उसी के हिसाब से होता है। तो मान लीजिए आपका एलिफेंट गलती हो गया तो आपका आन भी गलती हो गया और ईज भी गलती हो गया, तो आपको तीनों भी गलती हो गया है। तो इसी के हिसाब से आप 17 वर्ड आप जब गलती करेंगे तो आपको 17 से ज़्यादा करेंगे तो माइनस मार्किंग किस हिसाब से होगा तो मैं बता दिया हूँ। तो आप सोचोगे एक गलती हो गया, नहीं, उसके से 3 गलती हो गया। ये तो पहला उनका रूल रेगुलेशन है। और ज़्यादातर कैंडिडेट और क्यों करते हैं तो हम आगे जानने वाले हैं। फ्रेंड, पहला तो उनका रूल रेगुलेशन हम जान चुके हैं। सेकंड जो है वो ज़्यादातर कैंडिडेट वो ऑनलाइन पर जो टेस्ट देते हैं वो सोचते हैं कि हमारा उस पर 35 प्लस स्पीड दिखा रहा है, उसी की वजह से वो भी और प्रैक्टिस भी नहीं करते हैं। और जो थर्ड वजह है कि ज़्यादातर कैंडिडेट है वो कीबोर्ड और मॉनिटर को देखकर ही टाइपिंग टेस्ट के देते हैं, तो उसमें से टाइपिंग का भी स्लो होता है, जो कि जो वो सिलेक्शन नहीं हो पाते हैं। जो फोर्थ वजह है वो टाइपिंग टेस्ट की जो प्रैक्टिस वो नहीं करते हैं। इसी वजह से मेन वजह है कि वो टाइपिंग टेस्ट को ही वो सीरियसली नहीं लेते हैं। वो सोचते हैं कि फिजिकली रिटेन हो गया तो हमारा टेस्ट में हम क्वालिफाई कर देंगे, लेकिन उनका क्वालिफाई करना इतना आसान नहीं है।
जितना आपको 5 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना है उतना ही हार्ड है टाइपिंग टेस्ट को कंप्लीट करने के लिए। तो इसलिए आपको जब भी फॉर्म भरते हैं तो उसी वक्त ही आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस करना आपके लिए आवश्यक होता है, जो कि आपको किस तरह आप टाइपिंग टेस्ट करने पर आपका क्वालिफाई कर सकते हैं। और देखिए अभी हमको टाइपिंग टेस्ट को कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं। आपको प्रैक्टिस तो मेन ज़रूरी है, प्रैक्टिस नहीं होगा तो आप टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। मेरा मानिए आपसे मैं आपको रिक्वेस्ट भी करता हूँ, आप मोबाइल हो या कंप्यूटर हो, जिस भी डिवाइस आप धरते हैं उस डिवाइस पर जेब्रोनिक की कीबोर्ड लाकर कनेक्ट करके आप अभी से प्रैक्टिस करना चालू करिए, नहीं तो आप क्वालिफाई नहीं कर सकते हैं। और उसके साथ आपको ओनली पेपर देखकर टाइप करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो मैं आपको इसे एक सेपरेट वीडियो बना कर दूंगा जिस पर आपको मॉनिटर या कीबोर्ड देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ओनली पेपर देखकर आप टाइपिंग कर सकते हैं और अच्छी तरह से। इसमें से जो तो मेन पॉइंट है मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूं, और उसके साथ मैं आपको एक रिक्वेस्ट भी करता हूं कि जितने भी फ्रेंड आपका हेड कांस्टेबल में फॉर्म भरे हैं उनके साथ इस वीडियो ले शेयर करिए, और उसके साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को आपको लाइक करिए, कि जो कि जब इस वीडियो को बनाने के लिए मोटिवेशन बरकरार रहे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।